बारिश आप लोगों के सामने है। ये देखिए, मैंने जल्दी जल्दी में वीडियो शूट करना चाही। ये सारे टेक्सचर्स अनकवर पड़े हैं, लेकिन बारिश ने ना करने नहीं दी। अब आपके सामने ही देखें, ये पूरा ड्राई टेक्सचर है जो कि बारिश में भीग रहा है और कवर करने को कुछ भी नहीं है। मैं ख़ुद भी पूरी भीग रही हूँ। ये देखें, ये देखें आपके सामने इसकी डस्ट। ये देखें, कुछ नहीं कर सकते। सारे टप भी यूज़ कर लिए हैं कवर करने में। ये देखें, ये आपको आवाज़ आ रही होगी पीछे। 2-3 दिन मौसम ठीक रहा है, वीडियोस नहीं 2-3 रिकॉर्ड की हैं। अगर मुझे पता होता आज फिर बारिश आनी है, मैं सुबह टेक्सचर बनाने की बजाय ये सारे ड्राई टेक्सचर जो है ना वो रिकॉर्ड कर लेती। ये देखें, ये देखें बादलों की आवाज़ें। ये कितनी मुश्किलों से ड्राई है ना, आप सोच भी नहीं सकते कि बारिशों में इनको किस तरह बचा के मैंने कहा चलो आज व्लॉग में ना क्रम्बल कर ही देते हैं। इतनी मुश्किलों से बचाने के बाद भी इनकी वीडियो नहीं रिकॉर्ड हो पा रही। कवर कर लो, इसे 36 दफ़ा कवर किया था, बस इसकी किस्मत में नहीं था। ये देखिए, अंदर से ड्राई है, बाहर से वेट है। ये देखें, वो जो मैंने अभी वीडियो रिकॉर्ड की है ना, जो इसके साथ आपने स्टार्टिंग में देखी है, वो बहुत ज़बरदस्त टेक्सचर था, बहुत सुपर ड्राई। बड़ी अच्छी उसकी तसल्ली से वीडियो रिकॉर्ड होनी थी, लेकिन इतना चांस ही नहीं मिला। ये देखें, ये देखें बाहर से गीले अंदर से वेट। पूरा मेरा मोबाइल भी जो है ना वो भीग गया। ये देखें, बाहर से लग रहा है कि गीले हैं और अंदर से आप लोग देखें। गुस्सा आ तो मुझे रहा है, मैंने सोचा ये गीले तो हो ही रहे हैं, चलो व्लॉग में ही क्रम्बल कर लूँ, क्योंकि बच नहीं ना सकते अब ये वाले। ये देखिए बारिश, आप लोगों के सामने हालात। जी, ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रही थी अब उसके हालात चेक करें। ये देखिए, ऊपर से सारा गीला, नीचे से कितना डस्टी है। ये केस हमारा आर्टिस्ट की टफ ज़िंदगी। स्टेटस लगते हैं हैप्पी रेनी डे, और हमारी रेनी डे ये होती है वो इजी वहाँ पे खड़ी है। देखिए प्योर सीमेंट, बहुत अफसोस हो रहा है। देखिए, मैंने कहा चले टेक्सचर गीला हो ही रहा है, वाटर बारिश में क्रम्बलिंग कर लेते हैं। ये देखें इसकी डस्ट। नया सूट मैंने पहना हुआ था सुबह नहा के वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद। ये देखिए, ये देखें इस रोड पे तो शोर भी इतना होता है, बंदा जल्दी जल्दी वीडियो भी नहीं बना सकता। ये देखिए, ये कुछ चंक्स पड़े हैं।
क्या करे ऐसे वेदर में। दिल तो बहुत करता है, फोकस ही नहीं हो रहा कि नई वीडियो बनाए। हिम्मत तो बहुत है, अल्लाह का शुक्र है, बस हालात ही नहीं ऐसे बन रहे कि वीडियो नहीं शूट हो। आज सुबह मैंने 2 वीडियोस बनाई थी और मैंने सोचा था शायद अब रूटीन हमारी सेट हो गई है, अब रोज़ नई वीडियोस बना करेंगे, क्योंकि 4 से 5 टेक्सचर बिल्कुल ड्राई थे। लेकिन ये बारिशों ने ना सारा काम रुका हुआ है। ओके ओके टेक्सचर, जब टेक्सचर बनाना होता है ना वो धूप में बनाते हैं हम, कि चलो धूप निकली हुई है अब टेक्सचर बना लें। और जब ड्राई होते हैं तरले ले ले के तो ऐसे बारिश में क्रम्बल होते हैं। क्या बात है भाई। ये बस मैंने ना इतने दिल को सुकून दिया है व्लॉग में टेक्सचर को क्रम्बल करके। मुझे हज़म नहीं हो रहा था कि ये बारिश के, ये देखिए ये गीला है क्योंकि इसके ऊपर मैंने एक शेप रखी हुई थी। शोर चेक करें, कौन सी ट्रैफिक है जो यहाँ से नहीं गुजरती। बारिश वैसे इतनी हुई नहीं, ये देखिए। अब सोच रही हूँ वो वाला टेक्सचर भी ना क्रम्बल कर लूँ, आप लोगों के सामने कवर करती हूँ ताकि उसकी वीडियो पूरी हो जाए। चलें इसको क्रम्बल करती हूँ, नेक्स्ट वीडियो के साथ अटैच कर दूँगी।